morning students. Now start the topic. What do animals eat? ये मैंने पहले भी पढ़ाया था कि एनिमल्स जो है वो क्या ईट करते हैं. जैसे प्लांट्स हैं, एनिमल्स ईट ऑन डिपेंड ऑन plants product like leaves etc. एनिमल्स जो है फूड के लिए किस पे डिपेंड करते हैं? प्लांट्स के ऊपर. प्लांट्स को जो है वो ईट करते हैं एंड डिफरेंट टाइप्स ऑफ एनिमल्स ईट प्लांट्स. एनिमल्स के भी डिफरेंट ग्रुप्स होते हैं. सम एनिमल्स ईट plant and some animals eat meat, plant, and some eat both plants and meat. फूड हैबिट के अकॉर्डिंग एनिमल्स को जो है वो 3 ग्रुप में रखा गया है. फर्स्ट ग्रुप के बारे में सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे हर्बीवोर्स. हर्बीवोर्स जो किससे मिलकर बना है? हर्ब्स प्लस वोर्स. हर्ब्स का मतलब क्या होता है बेटा? प्लांट्स. एंड वोर्स ईटर, यानी कि प्लांट्स को खाने वाले. हर्बीवोर्स किसको बोलेंगे? दोज एनिमल्स विच वी ईट ओनली प्लांट्स. जो किस पे डिपेंड करते हैं? प्लांट्स पे. वो कौन से? उनको क्या कहते हैं? हर्बीवोर्स एनिमल्स. और इसमें जो है कौन कौन से आ गए आपके? काउ, बुफेलो एक्सेट्रा. ये नेक्स्ट है हमारा इसी में कार्निवोर्स. नेक्स्ट कार्निवोर्स. कार्निवोर्स किसको कहेंगे? कार्नी जो सेम हर्बीवोर्स की तरह 2 वर्ड से मिलकर बना होता है. कार्न्स प्लस वोर्स, यानी कि कार्न मीट ईटर. कार्निवोर्स जो मीट यानी कि अदर एनिमल्स के जो है फ्लैश को अपना भोजन बनाते हैं, खाते हैं, उसको जो है कार्निवोर्स कहते हैं. और इसमें कौन से आएंगे हमारे? टाइगर, लॉयन एक्सेट्रा. क्लियर? नेक्स्ट है हमारा थर्ड ओमनिवोर्स. ओमनिवोर्स. ओमनिवोर्स, ओमनी प्लस वोर्स. Omni means all, eater. Those animals which we eat both plants and animals. जो दोनों को जो है खाते हैं उसको हम क्या कहेंगे? Omnivores. और उसमें जो है मेन जो है वो ह्यूमन बींग्स, मनुष्य जो है वो दोनों चीजों के ऊपर डिपेंड करता है. तो इस तरह से जो है ये 3 उसमें किसके अकॉर्डिंग? फूड हैबिट के अकॉर्डिंग एनिमल्स फूड ईट करते हैं, उसके अकॉर्डिंग इनको जो है 3 ग्रुप में डिवाइड किया जाता है. नेक्स्ट स्कैवेंजर. स्कैवेंजर किसको कहते हैं बेटा? एक तो सबसे पहले इसको हम नेचर क्लीनर, जो हमारे नेचर को, प्रकृति को जो है वो क्लीन करती है. क्यों करती है? क्योंकि स्कैवेंजर ऑल्सो डिपेंड ऑन द डेड एंड
डिकेइंग एनिमल्स। क्योंकि जो भी हमारे एटमॉस्फेयर के अंदर एनवायरनमेंट जो भी डेड हो जाते हैं कौन, एनिमल्स, उनको जो है ये अपना भोजन बनाते हैं। तुमने नोटिस किया होगा कई बार कोई डॉगी या कैट कोई भी अगर वो मर जाता है तो 1-2 दिन जो है स्मेल आती है, उसके बाद जो है वो आनी बंद हो जाती है। क्यों? क्योंकि ये उसको जो है अपना भोजन बना लेते हैं। तो इसलिए इनको जो है नेचर क्लीनर भी कहा जाता है। और नेचर क्लीनर सिर्फ इनको ही नहीं कहा जाता, नेक्स्ट है हमारा डिकम्पोजर्स। डिकम्पोजर्स ऑल्सो कॉल्ड द नेचर क्लीनर। ये भी जो है हमारी प्रकृति को जो है क्लीन करते हैं, क्योंकि जो भी डेड एंड डिकेइंग एनिमल्स हैं वो डिकम्पोज इन द सोयल, सोयल के अंदर जो है ये उसको मिक्स कर देते हैं। मिक्स करते हैं जिससे कि जो उसकी फर्टिलिटी है, जो उसके अंदर शक्ति है सोयल की मिट्टी के, वो भी उभर के आती है। और इसलिए जो है इनको नेचर क्लीनर के साथ साथ जो है फ्रेंड्स भी बोला जाता है। तो ये जो है इस तरह से जो है ये सारे कार्य करते हैं। डिफाइन these topics: herbivores, carnivores, omnivores, scavengers and decomposers with example, and draw the